हेलो एवरीवन, मेरा नाम है आदर्श और इसका नाम आदर और आज हम करने वाले अनबॉक्स जेस्पो ऑली हरिकेन स्केटबोर्ड। चलिए से हम शुरू करते हैं। ये हमने मंगाया था फ्लिपकार्ट से 1039 रुपीज़ का। तो अनबॉक्सिंग करते हैं। एक बैग के अंदर है। इस बैग के अंदर देख सकते हैं ये अंदर था। तो ये आपके पास ऐसे आएगा, ऐसे है ये और इसके ऊपर से ये खोलना पड़ेगा हमें। और ये पैडेड कवर भी इसके साथ मिला हुआ है ताकि आप इसको ऐसे लेके कहीं भी जा सकते हो। जैसे इसको भी हम ठीक है और इसके ऊपर एक रैपिंग करनी है और हैवी जगह है, ये हैवी है। अब इसको इधर से अनबॉक्स करते हैं। कितना हैवी है देख सकते हैं, बहुत बढ़िया लग रहा है। अब इसको यहाँ से अनबॉक्स यहाँ से इसको यहाँ से होगा। One check the wheel. क्या? Wheel check करो। इसका व्हील अब चेक करते हैं। बहुत स्मूथ जा रहा है। व्हील तो मेरा ना सही है, बहुत बढ़िया है। अब एक बार इसको ट्राई करेंगे। इसको पहले खोल लेते हैं। ग्रिप पैड उसके साथ साथ एक मैनुअल भी है, इसके बारे में बताता है। हम नीचे से कर लेंगे। लगता है ग्रिप टेप इसी का ग्रिप है। हम नीचे से कर लेंगे। पूरा पैक मतलब पूरा पैक भी है। ये है यहाँ पर फंसा हुआ है। ये हाथ पे कुछ लग रहा है। वो चेक करते हैं। फुल साइज है, देख सकते हैं। और अब हम इसके देखते हैं स्पेक्स। इसके ऊपर एक ग्रिप टिप है, यहाँ पर आपको लॉगिंग की हुई है और डिस्ट्रक्टर की दोनों साइड, और नहीं एक साइड है और एक साइड जस्पो लिखा हुआ है। बाकी सब बढ़िया। अब हम पीछे नीचे का देखते हैं। देख सकते हैं, इसके नीचे देखते हैं हम। इस साइड लिखा हुआ है बीट सेफ्टी में भी लिखा हुआ है यहाँ पर, और यहाँ पर ऑली लिखा हुआ है। और यहाँ पर कुछ सेफ्टी वार्निंग्स लिखे हैं, ये आप हम बाद में पढ़ेंगे। ऑली इज माई बीट इसमें लिखा हुआ है। ये पूरा स्टिकर है, ये आप ये प्रिंटेड नहीं है, मतलब पूरा स्टिकर है। और ये कार्बन फाइबर है, शायद से प्लास्टिक टाइप कुछ। और ये कार्बन फाइबर है, प्लास्टिक पता नहीं क्या है। तो ये हो गया ट्रक बढ़िया है इसका, लेकिन शायद से ये कार्बन फाइबर है। अब हम इसको देखते हैं। कैन आई ट्राई? तो इसके अंदर जो पैड है उसके अंदर भी एक यहाँ पर लगता है ये ट्रैक को एडजस्ट करने के लिए
और कुछ नहीं है, यहाँ पर रख सकते हैं आप जो भी रखना चाहे। तो ये रखते हैं, ट्रक को एडजस्ट करने के लिए है।